पीछे कमर में यहाँ इन जगहों पे प्रेशर तो नहीं महसूस बहुत प्रेशर नहीं होता है। ठीक है, इस जगह पे ज्यादा है उल्टा लेट बाजू किसी की तरफ में दोनों नहीं सीधा साइड दो सीधा रखें। लंबा सांस अंदर लें, बाहर निकालें, फिर लंबा सांस अंदर लें, बाहर निकालें, लंबा सांस अंदर लें, बाहर निकालें, लंबा सांस अंदर लें, बाहर निकालें। साइड करवट लो, साइड करवट ऐसे सीधा किसी भी साइड को साइड करवट लो, उड़ जाए टांगे नीचे कर चेक करें, ओपनिंग चलें, चेक करें, ऑफ करें। ठीक हो गया, बेहतर हो गया, ठीक हो गया, ठीक हो गया, अभी तो नहीं, अल्लाह बेहतर करे।